अस्सलाम वालेकुम, क्या हाल चाल हैं? कैसे हैं आप सब लोग? उम्मीद करती हूँ कि आप सब ठीक ठाक होंगे। चलिए जी, यहाँ पे आज मैं बनाने लगी थी ब्लैक पेपर कढ़ाई इसको बोल लें आप, या काली मिर्च वाला सालन बोल लें, कोई भी नाम दे दें। ये ना बहुत ही मज़ेदार बनती हैं। तो आज ना मेरा बहुत दिल कर रहा था कि मैं सिर्फ़ काली मिर्च डाल के तो ये वाला सालन बनाऊँ। कोई इसमें आज जो है ना रेड चिली वगैरह नहीं जाएगी। तो मैंने इसको जो है सबसे पहले जो है घी के अंदर इतना इसका कलर चेंज कर लिया है, चिकन को भून लिया है। जैसे ही थोड़ा सा ना कलर आ जाएगा, रेड रेड सा कलर, ब्राउन सा कलर आ जाएगा, तो फिर उसके बाद मैंने इसमें लहसुन अदरक का पेस्ट डाल दिए हैं, उसको भूनेंगे। और साथ ही यहाँ पे मैंने ना टमाटर जो हैं वो डाल दिए हैं। यहाँ पे मैंने बड़े थे मेरे पास, तो मैंने 4 टमाटर लिए हैं, तो अगर छोटे हैं तो 6 डाल सकते हैं आप। तो साथ ही उसके मैं जो है ना 5 से 6 ग्रीन चिली साबुत जो है वो डाल दूँगी। तो साथ ही थोड़ा सा पानी डाल के आधे गिलास से थोड़ा तो मैं इसको कवर कर दूँगी, ताकि ये जो है ना टमाटर इस ये भी अच्छे से सॉफ़्ट हो जाएं, और इसके ऊपर से ना पील ऑफ करना बड़ा इजी हो जाता है। टमाटर भी गल जाते हैं, टमाटर का अपना पानी भी होता है, तो पानी उस हिसाब से ना डाल लिया मैंने। तो ये इतनी को मज़ेदार बनती हैं और बहुत ही कम मसालों में बनती हैं। कोई इसमें ज़्यादा जो स्पाइसेस नहीं जाते, बिल्कुल ही कम मसालों में बनने वाली ये हांडी हैं और बहुत ही मज़ेदार बनती हैं, खाई जाती हैं। तो मुझे इतनी कुछ ज़्यादा भूख लगी हुई थी, आज गई हुई थी बाहर, बेटे की अपॉइंटमेंट थी, आइस टेस्ट होना था उसका, तो उधर से होके आई। फिर घर की ग्रोसरी स्टफ़ लेना था। एक तो ये इतना को मुझे हेडेक लगता है ना, काम करना बहुत मुश्किल होता है, बाहर की शॉपिंग करके आना और फिर आके जो है ना खाना बनाना। तो मुझे भूख इतनी ज़्यादा लगी हुई थी, मैंने कहा चिकन निकाल के गई थी पहले ही मैं फ्रीज़र से, तो वो जब आई तो फटाफट बस वॉश किया, तो मैंने कहा जल्दी से बना लूँ। बन भी काफ़ी जल्दी जाती हैं ये, इतना टाइम नहीं लगता। चलिए, इसके अंदर मसाले मैंने ना डाली हैं, 1.5 को चम्मच मोटी काली मिर्च डाली हैं, इसमें धनिया पाउडर डालना है, और आधी चम्मच जो है गरम मसाला पाउडर डालना है, नमक जो है टेस्ट के हिसाब से। बस जी, ये सारे मसाले इसके अंदर जाएंगे, तो इसको जो है अच्छे से भूनेंगे। भून के तो फिर इसके अंदर ना मैं थोड़ा सा वो डालूँगी, जो अदरक होती है ना फ्रेश, वो इसके अंदर जाएगी। चिकन जो है ऑलमोस्ट आधा कुक हो जाते हैं। इसी तरह 50% जो है चिकन गल गया हुआ है। बाकी जो है इसको हम भूनने के बाद इसके अंदर हम डालेंगे योगर्ट को। योगर्ट यहाँ पे मैं डालूँगी आधा कप के करीब। तो अच्छा, यहाँ पे जो है ना कुछ लोग इसमें डालते हैं क्रीम भी, लेकिन क्रीम ऑप्शनल है। मैं इसमें क्रीम नहीं डालूँगी, क्योंकि आजकल जो है मैं थोड़ा सा फैटी चीज़ों को अवॉइड ही कर रही हूँ, नहीं डाल रही। तो वो आपकी अपनी मर्ज़ी है। मैं सिर्फ इसके अंदर जो है दही को डालूँगी। दही डाल के तो थोड़ा सा साथ पानी डाल के, तो उसको उसी के अंदर ही ना फिर कुक करेंगे, लो टू मीडियम पे रख देंगे, ताकि जो चिकन का थोड़ा सा रह गई है ना कसर, वो भी इसी में कुक हो जाएगी। ऑलमोस्ट चिकन तो आपको पता है यहाँ पे वैसे ही भूनते भूनते ही ना गल जाता है। यहाँ का चिकन भी कोई इस तरह के ही है ना, बड़ी जल्दी से पक जाता है इधर का। तो आधा रेडी हो गया था डन। तो ये देखें, यहाँ पे डाल दी दही मैंने। तो दही के अंदर अब इसको भून के तो लो टू मीडियम रख देंगे। ये जो है 15 मिनट में तैयार हो जाती है हांडी फटाफटी। जो लोग कम मसाले खाते हैं ना, उनके लिए ये बहुत बेस्ट है, जो ज़्यादा तीखा नहीं खा सकते। तो मेरे घर में बनती रहती हैं। बच्चे जो हैं स्पेशली खुश होकर खा लेते हैं, क्योंकि यहाँ के जो बच्चे हैं वो थोड़ा स्पाइसी चीज़ें नहीं पसंद करते, नहीं खाते। तो हमारे तो उधर है ना मुल्क में, पाकिस्तान में, बच्चे भी बड़ा खुश होकर खा लेते हैं स्पाइसी चीज़ें, लेकिन यहाँ के बच्चे नहीं खाते, जो मर्ज़ी कर लो। तो ये देखें, यहाँ पे हांडी हो गई है तैयार। ग्रेवी आप अपने हिसाब से कम या ज़्यादा कर सकते हैं, तो मुझे बस इतनी चाहिए थी। और यहाँ पे मैंने थोड़ी सी और जो है इसमें अदरक डाल दी है, पतली से कट करके ना वो डाल दी। और यहाँ पे ग्रीन चिली कुछ और मैंने डाल दी, 2-3 वो डाल दी हैं इसमें। और यहाँ पे जो है साबुत जाएगा इसमें धनिया फ्रेश काट के मैंने रखा हुआ था, वो डालूँगी, और साथ में थोड़ा सा गरम मसाला। आज जो है मौसम भी बड़ा अच्छा हो रहा था। सुबह के टाइम जब नाश्ता बना रही थी, इतनी तेज़ को बारिश हो रही थी, ऐसे ना विंडो पे पड़ रही थी, और जब मैंने देखा एकदम थोड़ी देर पड़ी है, तो उसके बाद साथ ही ना साफ़ हो गया। उसके बाद ही रुक गई बारिश ना। तो मौसम जो है, खैर इतनी गर्मी तो नहीं है, ना इतना ठंडा है ना गर्म है, बस नॉर्मल ही है, लेकिन अच्छा था माशाल्लाह ना, मौसम आज काफ़ी अच्छा था। तो यहाँ पे मैंने फ्रेश धनिया काट के रखा हुआ था, वो इसके अंदर डाला। थोड़ा सा जो है इसमें जाएगा गरम मसाला। तो ये देखें, ये है फाइनल लुक मेरी हांडी की।
माशाल्लाह बहुत ही मज़ेदार बनी थी। अब जो है साथ में अपने लिए बनाऊंगी एक फुल्का और मैं खाऊंगी सबसे पहले खाना, क्योंकि मियाँ जी अभी आए नहीं थे तो बच्चों ने भी अभी नहीं खाना था, उनको भूख नहीं थी। तो मैंने बनाई यहाँ पे अपने लिए रोटी, जो कि बहुत ही मज़े की थी और बहुत ही मज़े का सालन था। इसके साथ ही मुझे दीजिए इजाज़त। दुआ में याद रखिएगा। अगर वीडियो अच्छी लगे तो लाइक कर दें। अल्लाह हाफिज़।